हे गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। और गाइस, मैं भी पहले से बहुत ठीक हूँ। मेरा तबीयत बहुत ही ख़राब हो गया था और इसलिए मैं कोई भी वीडियो नहीं बना रही थी। जो वीडियो मैं शॉर्ट पे या फिर डाल रही थी वो पहले का था, जो मैंने पहले बना के रखा था। तो गाइस, मेरा तबीयत इतना ख़राब था कि मेरे हस्बैंड मुझे बिल्कुल भी वीडियो बनाने को नहीं दे रहे थे। और गाइस, मुझे कुछ हो जाता है ना तो मेरे हस्बैंड बहुत ही परेशान हो जाते हैं, क्योंकि उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता अगर मेरा तबीयत ख़राब हो जाए। तो गाइस, चलिए ज़्यादा बकबक ना करते आज का वीडियो में स्टार्ट करती हूँ। और गाइस, आज मैं करने वाली हूँ खांसी चैलेंज, जो कोविड चैलेंज है, जो कफ होता है, क्योंकि मुझे बहुत खांसी हो रखा है और पता नहीं ये वीडियो में फर्स्ट टाइम कर रही हूँ, कैसा होगा, बट कोशिश करूँगी अच्छा करने के लिए। तो गाइस, चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ऐसा कफ होता है ना, वो पूरा गले में अटक अटक सा जा रहा है। और गाइस, मैंने अपना ट्राइपॉड भी नहीं लाया, ऊपर ही रख के आ गई हूँ, इसलिए मुझे हाथ से पकड़ के बनाना पड़ रहा है। तो मैं यहाँ पर रखने की कोशिश करती हूँ, देखती हूँ क्या होता है। कफ है ना, यहाँ पर एकदम जम सा गया, ऐसा लग रहा है, मतलब निकल ही नहीं रहा है, यहाँ पर लग रहा है एकदम। और जैसे मतलब कुछ ऐसा काट रहा है, सब फील ऐसा हो लग रहा है, यहाँ पर खुजली टाइप से, यहाँ पर खिचखिचता। और गाइस ना, कभी कभी खांसते खांसते पेट इतना दर्द करने लगता है ना, मतलब सांस भी नहीं ले पाते। और गाइस, पता नहीं आप लोग क्या क्या चैलेंज देते हो, मुझे कैसे करना पड़ता है, बट कोई नहीं। ये वाला चैलेंज तो मुझे सच में हो रहा था, इसलिए कि मुझे नोज़ ब्लोइंग करना है। बट गाइस, मैं आप लोग को बता दूं, जो मैंने उस दिन नोज़ ब्लोइंग किया था, तो उस आप लोग सोच रहे होंगे मैं वो वीडियो डिलीट कर दी हूँ, बट मैंने डिलीट नहीं किया है। वो वीडियो अपने आप डिलीट हो गया है, पता नहीं क्यों, क्योंकि आप लोगों को तो पता है मेरे सारे वीडियो पर येलो डॉलर आ रहे हैं, तो इसलिए शायद ऐसा। तो मैंने कुछ बोला है, कुछ बोला भी नहीं था, कुछ किया भी नहीं था, सिर्फ नोज़ ब्लोइंग किया था, तो पता नहीं क्यों डिलीट हो गया। पहले तो ब्लॉक हुआ, उसके बाद अपने आप हट गया, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ अब मैं नोज़ ब्लोइंग चैलेंज नहीं करूँगी, सिर्फ ऐसा ही चैलेंज लाएगा जो नॉर्मली रहता है, जो लोग देखे और यूट्यूब को भी लगे हाँ ये वाला ठीक है। तो गाइस, यहाँ पर ऐसा लग रहा है, कुछ ऐसा लग रहा है यहाँ पर, ये लग रहा है यहाँ पर किच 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 सा हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पर बहुत खुजली हो रही है, हिच किच खिच किच।
पता नहीं गाइस मोबाइल क्यों अंधेरा है। जब हम लोग जो से मेरा जो खांसी है वो पूरा अंदर से निकल रहा है और यहाँ पर जो कफ है ना वो मतलब निकल नहीं रहा है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर अटक गया है। उसी को निकालने की कोशिश कर रही हूँ। तो गाइस मैं वीडियो को यहीं पर बंद कर देती कि मेरा सर ना एकदम चकरा रहा है, तबीयत ठीक नहीं है ना। तो गाइस पता नहीं ये वीडियो कब जाएगा, कल या परसों पता नहीं, बट मैंने बना के रखा है। जब तबीयत थोड़ा सा आराम मिलेगा तो मैं डाल दूँगी, तो आप लोग देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। और गाइस मेरे पेट में और ना खांसी इतना तो सर चकरा रहा है। तो गाइस आज के लिए इतना ही।